देखो, आप में से बहुत सारे लोग का डाउट होता है कि अगर मैं एमी कोर्स कंप्लीट कर लिया तो मैं इंजीनियर बन जाऊंगा। ठीक है, जैसा कि नाम है एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियरिंग कोर्स, तो इंजीनियरिंग कोर्स कंप्लीट करने के बाद ऑब्वियस सी बात है कि मैं इंजीनियर बनूंगा। तो एविएशन में ऐसा नहीं है। आप एमी कोर्स कंप्लीट करने के बाद आप इंजीनियर नहीं बन सकते हो। आप जो सर्टिफिकेशन होता है, जो आप फ्लाइट रिलीज़ करते हो, वो आप नहीं कर सकते हो। तो आखिर वहाँ तक पहुँचने का क्या प्रोसेस है? देखो, सबसे पहला चीज़, आपने एमी कोर्स कंप्लीट कर लिया, आपका थ्योरेटिकल ट्रेनिंग भी कंप्लीट हो गया। मान के चल रहा हूँ जो 250 घंटे का जो ट्रेनिंग होता है 147 के हिसाब से, वो भी आपने कंप्लीट कर लिया।